बैक पेन के रिगार्डिंग जो आमतौर पे लोग सबसे बड़ी गलती करते हैं, रेस्ट करना। अगर आप 2 से 3 दिन रेस्ट कर रहे हैं और आपका बैक पेन ठीक नहीं हो रहा है, तो ये आपके बैक पेन को और वर्स करेगा। रेस्ट करना ये आपकी मसल को वीक करेगा और इसके बजाय हल्की फुल्की एक्सरसाइज करना, वॉक करना, ये बैक पेन को बेहतर करेगा।